एक गली के कुत्तों ने आतंक मचा रखा है, पागलों की तरह गाड़ियों के पीछे भागते रहेंगे। इनको तो बंद कर देना चाहिए। आपकी गर्लफ्रेंड थी कभी? आप प्यार करते थे उससे? मेरी भी थी, शिज़ू नाम था उसका। उसको पसंद थी ब्रेड और मेरे को पसंद थी वो। उसको पसंद था हर टाइम कूदते रहना और मेरे को पसंद था उसको कूदते हुए देखना। उसको पसंद था छुपन छुपाई खेलना और मेरे को पसंद था उसको ढूंढना। उसको मेरे साथ वॉक करना पसंद था और ये बात शायद उस दिन उस गाड़ी वाले को पसंद नहीं थी। कुछ दिन तक तो मैं इसलिए भागता था गाड़ी के पीछे कि मेरे को लगता था कि शायद ये वही वाली गाड़ी है, पर अब मैं इसलिए भागता हूँ कि उस गाड़ी वाले को बोल सकूं कि भाई थोड़ा धीरे चला। हमारे कान और रिफ्लेक्स शायद थोड़े धीरे होंगे, पर तुम तो इंसान हो।